फ्रेंड्स, मैं स्वीट कॉर्न का बहुत ही चटपटा रेसिपी बताने जा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले इसे छुड़ाकर क्रश कर लेंगे। फिर तेल में जीरा, लहसुन और मिर्चा को क्रश करके इसमें डालकर फिर जो क्रश्ड भुट्टा है मिक्सी में मैंने किया पल्स मोड में, उसे डाल देंगे। उसके बाद चिली फ्लेक्स, गोल मिर्च पाउडर और नमक डाल देंगे। फिर इसे भूनते रहेंगे। उसके बाद थोड़ा सा साबुत भुट्टा इसमें डालेंगे और काला नमक डाल देंगे। फिर इसे भूनते भूनते इसमें नींबू का जूस डालेंगे और फिर चाट मसाला डालकर इसे तैयार कर लेंगे। बहुत ही चटपटा रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।